वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मेडिकल टिप्स। सो फ्रेंड, आज हम आपके लेकर आए लैबमॉक्स 250 mg कैप्सूल। इसके बारे में बताएंगे आपको यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट्स, संपूर्ण जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में। जैसे कि फ्रेंड देख सकते हैं आप मेरे हाथ में लैबमॉक्स कैप्सूल का स्टिप है। एक स्टिप में 10 कैप्सूल होते हैं। बात कर लेते हैं इसकी कंपोजिशन की। इसमें क्या साल्ट दिया है? एमॉक्सिसिलिन दिया गया है 250 mg सिंगल साल्ट दिया गया है। ये लैबमॉक्स नाम से आता है मार्केट में। इसको मैन्युफैक्चर किया है लैब्रोड फार्मा ने। ये एक लोकल दवाई है, मतलब जैनिक दवाई है। आप इसको बहुत कम पैसों में मेडिकल स्टोर से ले सकते हैं। इसके प्राइस की बात करते हैं। इसकी एमआरपी 10 कैप्सूलों की होगी आपको 24 रुपये 20 पैसे, यानी कि आपको कम पैसों में मिल जाएगा। आपको ये काफ़ी कम पैसों में मेडिकल स्टोर से ले सकते। बात करते हैं फ्रेंड इसके बेनिफिट की। जिन लोगों के गले में इन्फेक्शन हो जाता है, कान में इन्फेक्शन हो जाता है, या नाक में इन्फेक्शन हो जाता है, या गले में जख्म हो जाता है, गले में सूजन आ जाती है, तो उन सब कंडीशनों में इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। निमोनिया में भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। और खांसी हो जाती है, खतरनाक वाली खांसी हो जाती है, खांसी खत्म नहीं हो पाती है। नॉर्मली टैबलेट ले रहे हैं उससे खत्म नहीं हो पा रही है। इस कैप्सूल को लेंगे आपको खांसी भी खत्म कर देगा, क्योंकि ये एंटीबायोटिक कैप्सूल है। बेस्ट एंटीबायोटिक कैप्सूल है ये। बहुत सस्ता पैसों में, कम पैसों में अच्छी दवा है ये। जिन लोगों के लिए यूटीआई इन्फेक्शन हो जाता है, मतलब यूटिनरी इन्फेक्शन हो जाता है, पेशाब में जलन आती है, पेशाब जख्म हो जाता है, पेशाब की नली में इन्फेक्शन हो जाता है, उन सब बीमारी को ठीक करने के लिए डॉक्टर इस कैप्सूल का इस्तेमाल कराते हैं पेशेंट के लिए। ये तो थे फ्रेंड इसके बेनिफिट। अब बात करते हैं इसकी डोज की। इससे आप एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम ले सकते हैं। 10 साल से ऊपर के बच्चे को एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम दे सकते हैं, सुबह शाम। अगर आप 18 साल से ऊपर के लोगों को देना चाह रहे हैं तो आप 500 mg वाला कैप्सूल आता है, वो ले सकते हैं आप मेडिकल स्टोर से। सुबह शाम इस कैप्सूल को खिलवा सकते हैं पेशेंट के लिए। ये तो इसकी डोज है। अब बात कर लेते हैं इस कैप्सूल को लेने के बाद आपको साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। जैसे कि आपको इस कैप्सूल को लेंगे तो आपको दिल मचल सकता है, उबकाई आ सकती है, चक्कर आ सकते हैं, और आपको लूज मोशन हो सकते हैं, आपको खुश्की लग सकती है। ये कुछ साइड इफेक्ट कॉमन से देखने को मिलते हैं। अगर ऐसे कोई साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, तुरंत आप इस दवा को रोक दें और इस दवा का इस्तेमाल ना करें। अपने तुरंत नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। तो फ्रेंड, आज आपने जाना लैबमॉक्स 250 mg कैप्सूल के बारे में। इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इसका क्या यूजेस हैं, इसके क्या बेनिफिट हैं, क्या साइड इफेक्ट हैं, सब बताया हमने आपको इस वीडियो में। तो फ्रेंड, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, और अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, शेयर कर दो। और आप ऐसी अंग्रेजी दवाई की जानकारी जानना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी दबा दें, ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके, आप उस जानकारी का फ़ायदा उठा सकें। ठीक फ्रेंड, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।